डीटीएस एंड टीवी इन्फो में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में डीटीएस है। इसके अंदर साउंड में प्रॉब्लम है। साउंड के अंदर चालू करने के बाद में खटखट की आवाज़ आ रही थी। इससे पहले मैंने ये जंप लगा के दिया था, वो बहुत लंबे टाइम चला, उसके बाद में ये प्रॉब्लम आने लगी है। तो हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ से निकाल देंगे और साथ में पूरी ऐसी सेक्शन को ही हम चेंज कर लेंगे ताकि इसका प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो जाएगा। तो आप हमारे साथ बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन पे क्लिक जरूर करें ताकि सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन आए। चलिए, ये हमारे पास में पुराना एक डीटीएस कार्ड पड़ा है, उसमें से ऐसी निकाल के इसके अंदर मैं लगा दूंगा ताकि मेरा काम आसानी से हो जाएगा। मैं ऑर्गन की मदद से इसको बाहर निकाल देता हूँ। मेरे हॉटगन का टेम्परेचर है 450। मेरे पास में ऑटो कट एसएमडी रिमूवर है, तो उससे मैं काम में लेता हूँ। ये आराम से निकल जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इजीली आप भी निकाल सकते हो, आप भी इसको काम कर सकते हो। प्लस आपको ये बात का ध्यान रहना चाहिए आखिर में इसमें प्रॉब्लम क्या, प्रॉब्लम को समझना। अगर आप प्रॉब्लम को नहीं समझोगे और रिपेयर करोगे तो ये प्रॉब्लम आपको सॉल्व आउट नहीं होगी, आप दूसरा काम कर लोगे। इनसे बेहतर है कि उस प्रॉब्लम को समझे, उसके बाद में काम करें। एक बार ऐसे ही निकालिए, उसके बाद में स्याप कर लेना अच्छी तरह से, एकदम स्याप कर लेना क्लीन, ताकि आपको प्रिंटें कंप्लीट होए। उसके बाद में पेस्ट लगा के फिर आपको वापस लगा देना आईसी। इसमें 4558 नंबर की आईसी लगती है। आप इसके अंदर आपके कार्ड के अंदर कौन सी लगी हुई है, एक बार क्लीन करके मैं इसको स्याप कर दिया है। ये आईसी लगा देता हूँ मैं एक बार, इजीली लग जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके ऊपर देखो नंबर आपको दिखाई नहीं दे रहे हो। इसका जो निशान लगा हुआ है, निशान का पक्का ध्यान रखें, सिंबल के हिसाब से लगाएं। और आईसी के ऊपर भी डॉज है ताकि उल्टी नहीं लगे, इस बात का पक्का ध्यान रखें आप। आपको सही तरीके से लगानी है, पूरी पिन आपस में ये सही से सेटिंग कर लेनी है। हल्का सा गर्म कर लेता हूँ ताकि ये अच्छी तरह से लग जाए ये ऐसी, क्योंकि सोल्डिंग अगर लूज रहेगा तो आपको बाद में आयरन से भी कर सकते हो। अगर आपको डाउट रहे कि कोई ये पिन जॉइंट नहीं हुई है तो उसको बाद में आयरन से भी आप सही कर सकते हो। सही हो गया हमारा, इजी काम है, आप कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप आयरन से भी इस आईसी को चेंज कर सकते हो, या आपके पास में ऑर्गन हो तो ऑर्गन से भी इसको चेंज कर सकते हो, आसानी से हो जाती हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। ये हमारा सेट कंप्लीट है। इसकी साउंड आपको एक बार सुना देता हूँ मैं। चालू हो गया हमारा, ये साउंड आप सुन रहे हो। अगर आपके सेट के अंदर ऐसी का प्रॉब्लम है तो आप आसानी से निकाल सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसी निकाल के आप लगा सकते हो। आपके पास में ऑर्गन हो तो अच्छा है, नहीं है तो आयरन से भी निकाल सकते हो। ये छोटी सी ऐसी है, मैं इसको चेंज की है, इसी की प्रॉब्लम की वजह से ये प्रॉब्लम हो रही थी। इतने टाइम आप हमारे साथ बने रहे, इसके लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे।